हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम आदित्य है। आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल हैकर यार में। तो आज की इस वीडियो में मैं एक सोल्डरिंग आयरन बनाने वाला हूँ। इसे कैसे बनाते हैं इसकी पूरी डिटेल्स इस वीडियो में दिखाया हूँ, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक 6 सेंटीमीटर का UPVC पाइप लेंगे। एक 25 वाट का सोल्डरिंग आयरन का एलिमेंट लेंगे।